ये है नई स्कॉर्पियो इन। जब भी इसमें ब्रेक अप्लाई करते हैं पीछे से आवाज़ आती है, एक एब नॉर्मल सी करके आवाज़ आती है। इसका रीज़न क्या है आज आपको बताता हूँ। ब्रेक अप्लाई करते समय क्या होता है कि ब्रेक पैड जब घिस जाते हैं तो ब्रेक पैड में क्लिप होती है जो कि लास्ट सिचुएशन में पहुँच चुकी है, और वो जब भी डिस्क को टच करती है तो एक एब नॉर्मल साउंड है। इसका मतलब आपको ब्रेक को चेंज करना होगा हर हालत में, नहीं तो ये डिस्क को आपको कट कर देगी। तो अभी तो ब्रेक पैड बदलना होगा, बाद में डिस्क ना बदलना पड़े, इसलिए प्लीज़ इसको चेंज कीजिए।